السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم برادران اسلام اسلامی بہنوں اللہ رب العالمین کا فضل و احسان ہے اس کا جتنا شکر ہم ادا کریں وہ کم ہے کہ دو سال کے عرصے کے بعد آج ہم اس میدان میں رمضان مبارک کے اختتام پر سنت کے مطابق نماز عید الفطر ادا کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ پچھلے دو سالوں میں جو حالات ملک میں گزرے ہیں بلکہ دنیا کے حالات خراب سے خراب تر تھے، ان سے آپ سب اچھی طرح واقف ہیں۔ اللہ رب العالمین کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے حالات کو سازگار کیا اور آج ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کے لیے اس میدان میں حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہماری حاضری کو قبول فرما لے۔ رمضان مبارک کے اختتام پر عید الفطر کا یہ عظیم تہوار جو ہر سال مسلمان مناتے ہیں، بلا شبہ نہایت خوشی اور مسرت کا موقع ہے اور مسلمانوں کے لیے یہ بڑا عظیم دن ہے، خوشی اور مسرت کا دن ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، ہم سب کو اپنے اعمال کا، اپنے عقائد کا، اپنے معاملات کا بہت سنجیدگی سے جائزہ لینا چاہیے۔ ہم کن حالات سے دوچار ہیں، ملت اسلامیہ کن حالات اور کن مشکلات میں ہے، اس سے بھی آپ سب اچھی طرح واقف ہیں۔ لیکن ملت کے نوجوان، ملت کی اکثریت احساس اور ذمہ داری کو نہیں سمجھتی ہے۔ بہت تھوڑے سے لوگ ہیں جو حالات سے متفکر ہیں، حالات کے بارے میں سوچتے ہیں اور یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہوگا، کس طرح آگے کا وقت گزرے گا، کیسے حالات ہوں گے۔ یہ سوالات لوگوں کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، جو کچھ سوالات موجودہ حالات کی روشنی میں ہم سب کے ذہنوں میں پیدا ہوتے ہیں، ان کا حل اللہ کی کتاب میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کتاب و سنت سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں، کتاب و سنت کا مطالعہ کریں، کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزاریں۔ ہماری تمام مشکلات کا حل کتاب و سنت پر عمل کرنے میں موجود ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے پچھلی قوموں کے واقعات بڑی تفصیل سے بیان کیے ہیں، اللہ رب العالمین نے مصائب کا ذکر بھی کیا ہے، ان کے عوامل کا ذکر بھی کیا ہے اور ان کا حل بھی بتایا۔ میں نے ابھی جو آیت پڑھی ہے
ये आयत हम सब के लिए दावत फिक्र देती है हम सबको। आयत तो हमने बारहा सुनी होगी और आयत सुनते भी हैं, बल्कि पूरा कुरान सुन लेते हैं, लेकिन कितने परसेंट हम अमल करते हैं और कितना कुरान मजीद को समझते हैं, कितना सुन्नत को का इल्म हासिल करने की कोशिश करते हैं, इस सवाल का जवाब भी आपके अपने पास अच्छी तरह मौजूद है। और हमारी अमली ज़िंदगी इस बात का वाज़े सबूत है कि हमारा जो ताल्लुक अल्लाह की किताब से और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से होना चाहिए वो ताल्लुक नहीं है। एक रस्मी सा ताल्लुक है, एहतराम का ताल्लुक है, तकद्दस का ताल्लुक है, तकरीम का ताल्लुक है, लेकिन जहाँ तक कुरान फहमी का मसला है और कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करने का मसला है, उसमें हम लोग बहुत पीछे हैं इल्ला माशाअल्लाह। तो हालात हमारे ये हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम। फरमाया किसी कौम की हालत अल्लाह नहीं बदलता जब तक कि वो खुद अपनी हालत को तब्दील ना करे। किसी कौम के हालात को अल्लाह ताला तब्दील नहीं करता है जब तक कि वो खुद अपने हालात को तब्दील ना करे। ये आयत कुरान मजीद की बहुत आम आयत है जिसे आपने बारहा पढ़ा भी होगा और सुना भी होगा, लेकिन मेरे भाइयों क्या हमारी सोच में तब्दीली आई, क्या हमारे अमल में तब्दीली आई? ये सवालात हम अपने आप से करें कि क्या हमने अपने आप को तब्दील कर लिया, क्या हमने अपनी इस्लाह कर ली, क्या हमने अपनी ज़िंदगी को किताब व सुन्नत की रोशनी में ढाल लिया, क्या हम किताब व सुन्नत के सही माना में आमिल और दाई बन गए? ये सवालात खुद हम अपने आप से करें। तो जब तक हम खुद अपनी सोच को तब्दील नहीं करेंगे, अपने हालात को सुधारेंगे नहीं, अपने अंदर तब्दीली नहीं लाएंगे, बुराइयों को नहीं छोड़ेंगे, फजूल खर्ची को नहीं छोड़ेंगे, बदअकीदगी को नहीं छोड़ेंगे और ख़राब रस्मों से इज्तनाब नहीं करेंगे, उस वक्त तक हालात तब्दील नहीं होंगे। तो कुरान मजीद की ये आयत हमें दावत गौर व फिक्र देती है कि हम अपनी सोच में तब्दीली लाएं। कैसी तब्दीली? सालेह तब्दीली, अच्छी तब्दीली, वो तब्दीली जो कुरान मजीद जिसकी दावत देता है, वो तब्दीली जिसकी तालीम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। अपनी सोच को हम बदलें, अपनी फिक्र को हम बदलें और उसे इस्लामी सांचे में ढाल लें तो यकीनन हमारे मसाइल का हल फौरन हो जाएगा। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और जगह फरमाया, सूरह जुमर की आयत है, कुल या इबादिल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूबा जमीआ इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम। ऐ नबी, आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए मेरे बंदों से, मेरे उन बंदों से जिन्होंने अपनी जान पर बहुत ज्यादती की है, जिन्होंने अपने आप पर जुल्म किया है, नाफरमानियां की हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कानून से बगावत की है, अल्लाह के दीन को पसे पुष्ट डाल दिया है, सुन्नत का मजाक उड़ाया है, सुन्नत की रोशनी में जिंदगी नहीं गुजारी है, नाफरमानियों से जिंदगी भरी हुई है। अल्लाह फरमाता है कि ऐ वो बंदो जो नाफरमानियों के बोझ तले दबे हुए हो और जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म ज्यादती की हुई है, वो मायूस ना हो, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद ना हो, मायूस ना हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन वो गफूरुर रहीम है, इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ। अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दूंगा, तुम्हारी तमाम खताओं को माफ़ कर दूंगा। मेरे भाइयों, अल्लाह कितना रहीम व करीम है कि वो हर पल हमारे गुनाहों को माफ़ करने के लिए, हमारी खताओं को दरगुजर करने के लिए तैयार है, लेकिन हम माफ़ी मांगने वाले तो बने, हम इस्तग़फ़ार करने वाले तो बने, हम अपनी खताओं से तौबा तो करें, हम सच्ची तौबा के हामिल तो बने। मेरे भाइयों, अल्लाह का ऐलान है इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। तो कुरान मजीद की इस आयत को भी अपने सामने रखें।
इसी तरह एक और आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी बात बयान फरमा दी जो हम ईमान वालों से मुताल्लिक है और हमें झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। अगर हम समझें, अगर हम संजीदगी इख्तियार करें, मैं बहुत इख्तसार के साथ आज चंद आयात आपके सामने रख रहा हूँ। फरमाया अलम यानिल्लज़ीन आमनु अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ला मिनल हक। अल्लाह फरमाता है क्या अब तक ईमान वालों के लिए वक्त नहीं आया है? अल्लाहु अकबर, क्या अब तक ईमान वालों के लिए वक्त नहीं आया है कि उनके दिल जिक्र इलाही से और जो हक उतर चुका है उससे नर्म हो जाएं? हमारे दिल सख्त हो चुके हैं, हमारे दिलों पर ताले लगे हुए हैं। कुरान मजीद फरमाता है फला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक़फालुहा। कुरान मजीद में गौर व फिक्र क्यों नहीं करते? क्या तुम्हारे दिलों पर ताले पड़े हुए हैं? तो अल्लाह फरमाता अलम यानिल लज़ीन आमनु अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ला मिनल हक। क्या मोमिनों के लिए वो वक्त नहीं आया है कि वो अल्लाह के जिक्र से और जो हक उनकी तरफ भेजा गया है उसके जरिए अपने दिलों को नरम कर लें? मेरे भाइयों, दिलों को नरम करने की ज़रूरत है, दिलों में खशियत इलाही पैदा करने की ज़रूरत है, दिलों में अकीदे तौहीद को मजबूती के साथ जमाने की ज़रूरत है, दिलों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मोहब्बत की ज़रूरत है। दिलों को नरम कर लीजिए। अल्लाह फरमाता है वला यकूनु कल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्ल फ़ताला अलैहिमुल अमदु फ़क़सत क़ुलूबुहुम व कसीरुम मिनहुम फ़ासिकून। फरमाया कि तुम उन लोगों की तरह मत हो जाना कि तुमसे पहले जिन लोगों को किताब दी गई, एक ज़माने दराज गुजर गया, उनके दिल सख्त हो गए, दिल सख्त हो गए, दिलों पर ताले पड़ गए, ऐसे लोगों की तरह मत हो जाना। वह कसीर मिनहुम फासिकून, और उनमें अक्सर लोग नाफरमान हैं, अक्सर लोग। मेरे भाइयों, हम अपने दिलों के तालों को खोलें, दिल के ताले को खोल दें और इस दिल में अल्लाह की खशियत पैदा करें, अल्लाह का जिक्र सुने, अल्लाह की किताब सुने, तो हमारा दिल कांपना चाहिए, हमारे दिल में खशियत पैदा होनी चाहिए। आज ये कैफियत हमारी नहीं है, तो हमारे मसाइल का हल इन आयत की तालीमात में है। इसी तरह एक और आयत है सूरह आले इमरान की, इन तमसस्कुम हसनतुन तसुहुम व इन तुसिबकुम सैयतुन यफरहू बिहा। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने मुशरिकीन और मुनाफिकीन का जिक्र किया कि उनका हाल ये है, ये आयत बिल्कुल हसबे हाल है। जिन हालात से हम दो चार हैं, आयत इन्हीं हालात की तरफ इशारा कर रही है। उस वक्त भी ये हालात थे। अल्लाह फरमाता है कि ये मुशरिकीन, ये मुनाफिकीन, तुम्हें अगर कोई भलाई पहुंचती है तो ये उसे बुरा समझते हैं, उनको तकलीफ होती है जब तुम्हें कोई भलाई पहुंचती है, और अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचती है, कोई नुकसान तुम्हारा होता है, तो यफ़रहू बिहा, ये खुश हो जाते हैं, तुम्हारी तकलीफ से ये खुश होते हैं और तुम्हारी भलाई से इन्हें तकलीफ होती है। हल क्या है इसका, इलाज क्या है इसका? मेरे भाइयों, इलाज है वइन तस्बिरू वतत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैआ। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम सब्र इख्तियार करो और तकवा इख्तियार करो, साबिर बन जाओ और मुत्तकी बन जाओ, ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैआ, उनकी कोई भी साजिश, उनका कोई भी मकर तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यह हल है हमारे इन हालात का, जिन हालात से हम दो चार हैं। यह अल्लाह ने बयान कर दिया है कि व इन तस्बिरू व तत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैआ, कि अगर तुम सब्र करो। सब्र का माना क्या है? दीन पर साबित कदम रहना, दीन पर जम जाना। जब दीन के खिलाफ साजिशें हो तो हम दीन पर पहाड़ की तरह जम जाएं, उससे भी ज्यादा मजबूती के साथ। जब दीन के खिलाफ बातें हो तो हम दीन की दावत देने के लिए खड़े हो जाएं, इसे कहते हैं सब्र, साबित कदमी। वइन तस्बिरू, तुम जम जाओ अल्लाह के दीन पर,
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो नाजिल किया है किताब व सुन्नत, उस पर जम जाओ और तकवा इख्तियार करो, मुत्तकी बन जाओ। रमज़ान के रोज़े रखे हैं, तिलावत की है, मकसद क्या है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो तकवा और सब्र ये इलाज है हमारे तमाम परेशान कुन हालात का। अल्लाह फरमाता है ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैया, वो जितनी साजिशें कर लें, जितने मकर तुम्हारे खिलाफ तैयार कर लें, तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मेरे भाइयों, ज़रूरत है कि हम साबित कदम हो जाएं अल्लाह के दीन पर, ज़रूरत है कि हम तकवा इख्तियार करें, परहेजगार बन जाएं, बुराइयों से इज्तनाब करें, भलाई के रास्ते पर चलें। आज हमारे हालात जिस तरह के हैं, अभी हिजाब का मसला आया, हिजाब का मसला आया, आप सब जानते हैं पर्दे का, इसका जवाब क्या है? इसका जवाब है कि हमारी जो माँ बहनें बेपर्दा घूम रही हैं, वो पर्दा करना शुरू कर दें। लेकिन मेरे भाइयों, हम खुद अपने आप से पर्दे के अहकाम का मजाक उड़ाते हैं और धज्जियां उड़ाते हैं। रमजान के मौसम में बड़ी बड़ी मसाजिद में, दिल्ली की बड़ी मरकजी मसाजिद में फैमिलियां इफ्तार के लिए जमा होती हैं, कोई पर्दे का लिहाज नहीं है, कोई पर्दे का लिहाज नहीं है। तो हिजाब का जवाब क्या है? लोग हिजाब पर एतराज करते हैं, उसका जवाब है कि हम पर्दा करना शुरू कर दें, बेपर्दा मुसलमान खवातीन पर्दे में आ जाएं। ये जवाब है इसका। दीन के खिलाफ बात हो तो दीन पर साबित कदमी के साथ हम खड़े हो जाएं कि नहीं, हम इस दीन को नहीं छोड़ सकते, अपने उसूलों को नहीं छोड़ सकते, अपने अकायद को नहीं छोड़ सकते। तो साबित कदमी के साथ हम जम जाएं, इंशाल्लाह हल होगा। अल्लाह ने फरमाया वला तहिनू वला तहज़नू अंतुमुल आलऊना इन कुंतुम मुमिनीन, घबराओ नहीं, गम मत करो, तुम ही सरबुलंद रहोगे बशर्ते कि तुम मोमिन हो। तो चंद आयात मैंने आपके सामने आज के इस खुतबे में रखी हैं, इन आयात का खुद भी आप मुताला करें, पढ़ें, गौर करें और किताब व सुन्नत से अपने रिश्ते को मजबूत करें। उन्हीं में हमारे मसाइल का हल है, हमारे मसाइल का हल कहीं और कतन नहीं है, अल्लाह की किताब में है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कबीरा, वल्हम्दुलिल्लाह कथीरा, وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والنصارى واليهود. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين تقبل الله مني ومنكم.